क्या नाम है तुम्हारा? सत्यम तिवारी। अभी क्या कर रहे हो आप? वेद पढ़ रहे हैं। कितने वेद पढ़ लिए अभी तक? 3 अध्याय। 7 साल का डिग्री रहता है। इधर आओ। कितने उम्र से कर रहे हो? 11 साल। 3 अध्याय खत्म हो गया। थोड़ा फोटो लेंगे, जल्दी जल्दी हो जाए। महाराज संस्कृत पढ़ाया जाता है, डिग्री हो जाती है शास्त्री की, आचार्य की। आप लोग का फोटो खींचे? पता नहीं किस रूप में आकर